जब लग जाए अचानक से भूख और बहुत ही स्पाइसी और मज़ेदार खाने का मन करे तो फटाफट से हरी मिर्ची कट कर लो और उसके बाद लहसुन कट कर लो। बिल्कुल बारीक बारीक यहाँ पे हमें कट कर लेना है। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, एक बोल में हम ये सब चीज़ें मिला के रखने वाले हैं। तो यहाँ मैंने गार्लिक ले लिया, हरी मिर्ची ले ली, थोड़ा सा मैं यहाँ पे नमक ले रही हूँ। उसके बाद मैं डालूंगी यहाँ पे लाल मिर्ची वाला पाउडर, थोड़ा सा सेसमे सीड्स, तिल और साथ में टेस्ट मेकर। आप जो भी नूडल्स लेना चाहें वो ले सकते हैं। तो मैंने भर के यहाँ पे टेस्ट मेकर ले लिया है। उसके बाद सोया सॉस डाली है और उसके बाद मैंने यहाँ पे ना मैगी को उबालने चढ़ा दिया है। आप कैसे भी मैगी को उबाल सकते हो, चाहे तो केटल में उबाल लो, मैं तो यहाँ सूप मेकर में उबाल रही हूँ। फटाफट से हमारे नूडल्स जो है ना वो अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। अब इसे हम फटाफट से छान लेते हैं और पानी अलग कर लेते हैं। अब एक पैन में लेंगे तेल भरकर और उसको